की बात सुन के जन्नत में चले जाएंगे। अल्लाह ताला हमारी पर्दा पोशी अता फरमाए। कहा कुछ तबलीगें करने वाले दोज़ख के दरवाजे पे खड़े होंगे तो वो जन्नती कहेंगे कि मौलाना पीर साहब, हम तो आपकी बात सुन के जन्नत में जा रहे हैं, तो आप ये यहाँ क्यों खड़े हैं? तो वो कहेंगे हाय अफसोस, मैं कहता तो रहा पर अमल ना कर सका। मैं अमल, इससे मुराद सिर्फ मिंबर पे बैठने वाला मौलवी नहीं, इससे हर वो शख्स मुराद है जो नसीहतें तो बड़ी करता है लेकिन खुद अमल वो बहुत बड़ा अल्फाज का ज़ख़ीरा रखता है, पर अमल के लिए दो सजदे भी सही तरीके से दे सकता, फिर वो इस्तिग़फ़ार करे, फिर वो अल्लाह की बारगाह में माफ़ी मांगे, फिर वो तौबा करे। इसलिए कि जो जितना बड़ा होता था ना, उस पर खशियत भी उतनी ज़्यादा तारी होती, उस पर खशियत भी उतनी, जितना हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ज़ख्म लग गया, शदीद ज़ख्म लगा, आप आ गए।